अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक होंगे, खुश होंगे और मुतमईन होंगे। अल्लाह आपको इसी तरह से खुश रखे और हम आपकी हर दिली ख्वाहिश पूरी करे। चलें जी, आज हम बनाते हैं, कुछ रूटीन से हटकर बनाते हैं। आज बनाते हैं दाल माश। दाल माश के लिए आपको इस वीडियो में ऐसे राज पता चलेंगे जो आपको पहले किसी ने नहीं बताए होंगे, इसलिए अपने वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आपको वीडियो का जिस तरह से दाल माश का जो सीक्रेट है वो आप लोगों को पता चल सके कि दाल माश किस तरह से बनाई जाएगी। इसकी खुशबू, इसका जायका आपको हमेशा याद रहने वाला है जी। तो दाल माश बनाने के लिए आपने एज़ यूजुअल अपने लिए एक अच्छी सी कढ़ाई निकालनी है। निकाल के उसको चूल्हे पे रखें। उसमें 3 से 4 चम्मच आपने डालने हैं ऑयल के। ऑयल डाल लें, देसी घी डाल लें, जो आपको पसंद है वो डाल लें। मैं इसी तरह से दाल भी देसी घी में मेरे घर वाले पसंद करते हैं तो मैं वही डाल रही हूँ। ऑयल डालें, उससे भी ये अच्छी दाल बनेगी, बहुत मज़े की बनेगी। तो दाल बनाने के लिए सबसे पहले आपने कढ़ाई में तेल ले लिया। जैसे आपने तेल ले लिया या घी ले लिया, घी डाल के आपने इसमें प्याज डालना है। प्याज को आपने गोल्डन ब्राउन कर लेना है। जैसे ही प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए, आपने इसमें 2 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट 2-2 चम्मच डाल लें। मुझे क्योंकि इसमें थोड़े मसाले, खड़े मसाले वाली दाल है, इसमें मसाले खड़े अच्छे लगते हैं, इसलिए मैं जो लहसुन अदरक है वो इसमें ग्राइंड नहीं कर रही, मैंने उसको सिलबट्टे पर पीस लिया। आप भी पीस कर देखें, आपको मज़ा आएगा, आपको अच्छा लगेगा। तो हमने दाल जो है, दाल में हमने डाला लहसुन अदरक का पेस्ट 2-2 चम्मच डाल के इसकी भुनाई की मसाले की। जब लहसुन अदरक का पेस्ट का कच्चापन ख़त्म हो जाए, अब आपने इसमें डालना है टमाटर है तो टमाटर डाल लें। दही डालना चाहिए तो आप दही डाल लें। मैंने बारीक कटे हुए 2 से 3, तकरीबन 3 से 4 टमाटर थे जो मैंने डाल लिए। डालकर जैसे ही टमाटर मिक्स हो जाए, मसाला अच्छी तरह से भून जाए, तो इसके बाद आपने डालना है इसमें 1.5 चम्मच लाल मिर्च, 1 चम्मच दड़ा मिर्च, पिसा हुआ धनिया 1 चम्मच भर के, और नमक भी 1 चम्मच। चिकन पाउडर डाल लें, वो 1/2 चम्मच डाल लें। डाल के अच्छी तरह से हम मसाले की भुनाई करेंगे। जब मसाला अच्छी तरह से पीस जाए, अब देखिए मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। भुनने के बाद मसाला, जब आपको इसकी खुशबू आने लग जाए, आपको खुद पता चल जाए कि मसाला हमारा रेडी है, अब आपने इसमें डाले हैं 3 से 4 कप आप पानी के डालें। डायरेक्ट आपने दाल नहीं डालनी, अगर आप डायरेक्ट दाल डालेंगे तो वो गलेगी नहीं, उसमें मसला रहेगा, इसलिए आपने 3 से 4 कप पानी डाल लेना है। जैसे ही पानी गर्म हो जाए, देखें पानी मेरा गर्म हो चुका है, तो अब इसमें मैं दाल डाल दूँगी। दाल डाल के आपने इसको हल्के से हाथ से हिलाना है और देगची को ढक देना है। जब आप देगची को ढक देंगे, तकरीबन ये दाल मैंने क्योंकि सुबह से भिगोई हुई थी तो इससे इसमें 15 से 20 मिनट लगेंगे। 15 से 20 मिनट बाद आप देखें पानी खुश्क होने लग गया और हमारी दाल गल चुकी है। जैसे ही दाल गली है, अब आपने इसमें गरम मसाला डाल देना पिसा हुआ। हरी मिर्चें 3 से 4 डालें और 1.5 चम्मच के करीब, 2 चम्मच के करीब इसमें मक्खन डालेंगे। जी हाँ, मक्खन। मक्खन से ये हमारी खड़ी मसाले की दाल मखनी बनेगी। अब आपने इसमें मक्खन डाल के आपने इसको दम पे रख देना है, इसमें ढक देना है इसको। ये आराम से हल्की आंच पे पकती रहेगी। जब हल्की आंच पे पकेगी तो इसके बाद आपने चूल्हा बंद कर देना है। आपकी दाल लेजी खड़े मसाले की जो है वो मखनी दाल वो आपकी तैयार है। अब आप इसको प्लेट में निकालें। प्लेट में निकाल कर देखें दाल अलहदा, ऑयल इसका घी जो है वो अलहदा हो चुका है। देखें, देखने में ही ये कितने मज़े की दाल लग रही है। मुझे तो ये इतनी अच्छी लग रही है, मेरे मुंह में अब भी से पानी आ रहा है। इसको प्लेट में निकालें, प्याज के साथ, रायते के साथ सर्व करें। अब ये दाल एक प्लेट में निकालें, प्याज साथ रख लें, प्याज बारीक काट के प्याज के साथ खाएं। इसमें लीमू निचोड़ लें, आपको मज़ा आएगा। अब 1 चम्मच ऊपर से मैंने इसमें मक्खन का डाला है। देखें मक्खन इसमें पिघलने लग गया है। दाल अब खा के देखें, आपको खुद पता चलेगा और आप कहेंगे कि वाकई ही दाल मखनी है और मज़ा आ गया।
अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि आपको खाने में कौन सी दाल पसंद है। अपना ख्याल रखें, खुश रहें, खुशियाँ बांटें। अल्लाह हाफिज़।